So now we will learn about two-point perspective. Before we begin, it is very important to know there are two things which should be taken care of. In two-point perspective, the first thing which is very important is the cone of vision. And the second thing is the formation of perspective. Now, we'll come to cone of vision. So, when a human eye perceives an object, a cone is formed and while looking at an object, this cone should be taken into care because the object which is inside this cone of vision is actually properly seen, is actually completely seen. So, this object can be somewhere nearer to the sight. This can be somewhere far away from your sight. And we see that as the object goes far away from the observer's eye, the cone of vision broadens. We see that to this value, the cone of vision was this much. To this placement of object, the cone of vision is this much. And now as it goes away, far away, the cone of vision is this one. So this is clear that as the object goes far away, the cone of vision broadens. Now, the object which is inside the cone of vision is clearly seen, which implies that if the object is somewhere outside the cone of vision, that object, that particular object will not be seen properly. So while we draw a two-point perspective, this should be taken in care that the object is into the cone of vision. Now, it comes to that what should be the cone of vision? What should be the value of cone of vision? So according to standards, the cone of vision is taken as 45 to 60 degrees or 45 steradian. Steradian is the unit of measuring the angle of a solid. Now if you talk about taking this angle into plan and elevation where it is not a solid, that term, in that terms, you can use this angle as 45 degrees to 60 degrees. But the better way is to take the minimum value. So I'll use 45 degrees. Now, if you look at that, how this will be used in terms of perspective. So if this is an object, plan of the object, and a line of sight is drawn from the center of the object, you believe that this line of sight will form a cone. So what we'll do is to find this observer's placement where the observer is standing, which is called at the station point, the point from where the observer can view the object. How we will find this, the distance of this? So basically some people apply the thumb rule that you'll take the distance of the station point morally equivalent to the double of the height of the object. Some people take it randomly. They put the station point at any distance from the object. But in one case, there are values which can be found out the distance of station point from the object. How you'll do that? As we have discussed that the value should be 45 degrees to 60 degrees. You'll take your set square and find the angle of 22.5 degrees. And this line where it cuts the line of sight, center line of sight, will be the station point. So in this case, the station point which we were thinking can be anywhere is now calculated with the help of the cone of vision. Okay, now you get this. Now the second thing is, which we'll see, that if you see that this is an object,
and this is the observer's eye. So as you look in the object, you see that all the points from the object converges at the observer's eye. And also the values from the behind the object, the back points will also be taken into consideration and be converging at the same points. So if we believe that there is a screen in midway, hypothetical, which will called as picture plane, and the image of this object will be drawn on this picture plane. So how we'll look at that, this is basically the image which will be formed on the picture plane. So these are the points which will be taken into consideration, and again a picture will be formed. So you see that while looking the object from this point, the picture plane perceives the image of the object or two-point perspective of the object. And you also see, as the object is on the picture plane and is behind the picture plane, the image becomes smaller and larger. So while you look at the image which is behind the picture plane is larger, and front of the picture plane is smaller. So somewhere it comes into your exam that if the distance, object is behind the picture plane, the image form will be smaller or larger. That way you can answer that question. Now, we have seen this. This is where the object is. If I ask you to convert this particular thing into plan, how will you perceive it now? You'll perceive it in this manner, that this picture plane which you see, if you see it in plan, it will be a single line. Like this, picture plane or PP, we call it in short form, PP. If you look at the object, which is this, in plan, if you see, it will be somewhat like this. You see a plan of a cube, it is a square. Now in this case, I have taken this angle as 30 degree and this angle as 60 degree. Why is it so? There is no compulsion of taking these angles as 30 degrees or 60 degree. You can have them whatever you feel like, but the sum of those angles should be 90 degrees as considering the this inside angle of this object is 90 degree. So left out will be 90. So the total sum of this particular angle will be 180. In that consideration, the total of this should be 90, and you can divide those 90 degrees into any of the angles. But still, for better viewing, we consider this angle as 30 degree and 60 degree. Now, when you are putting your object in this angle, you should be sure that this particular side will be seen in a very clear vision, and hence you should place your object in such a manner so that the best viewing can be seen in your two-point perspective. Now, if you look at the picture what we have drawn earlier, now this is the object, and you see that a cone of vision is formed from here. So while you look into this into a plan of version, you see that there will be a center line of vision marking the 22.5 degrees of angle. You can calculate the distance of station point from here. This is 22.5 degrees, and you can calculate the distance of station point. Now this is what we have done, the plan of what we were seeing. Now in the last, we will be drawing another line, which is the ground line or GL. It is called as the GL. Now where the GL comes from? In this object, actually the observer is standing on a plane, which is this. So if you see in the elevation, this plane
becomes this line, which is the ground line. And now the object in the elevation will be somewhere like this. There is also another thing that while you draw this, there should be an eye level from where you are viewing the object. So in this case, I have taken the eye level above the object, which will be known as bird's eye view. When you take an angle, the eye level above the object, it is called as bird's eye view. If you take the eye level at the human eye level, it is called at human eye level. And when you take it at the bottom of the object, it is called as worm's eye view or ant's eye view. Now, you have known about the three different views. Now, how to draw this? Before we draw, we need to have the vanishing points so that we can create the two-point perspective. So how do we conclude with the vanishing point? We draw a parallel line from the station point till the picture plane on both the sides. And then we extend these lines to the line of sight or eye level, which is also called as horizon line, HL. Now, I obtain VP1 here, and here I have got VP2. So you see that this particular drawing was drawn in elevation, and this particular drawing was drawn in plan. Now we have received the vanishing points, we have the elevation. What to do next? Now we need to know the height line. What I'll do is, I'll extend this line from station point till the ground line. Why only this line? Because the height line will be seen on that particular point which will be touching the picture plane, and which is here in our case. If, as you see that I have straight away extended this line to form a station point. So I have extended the same point from the station point till the ground line. And now I am knowing that this particular line will be having the height line of the object. So taking the into consideration, I extend the height of the object to this line, which is this. Now when VP have been obtained on the eye level, I will join these lines with the VP and also the other sides with another VP. I'll then, as I have joined the corners of the object with the station point and they have been received by the picture plane, the line where they cut, I'll extend that line till the object on both the sides, and here I receive two lines cutting at my object. This point and this point will again be vanished, and the same in the other direction. And now if you see, I have obtained my object like this. This is what I have obtained from the bird's eye view. In the next level, when I take the angle at human eye level, I extend my vanishing points to this level, the human level, and now here I receive VP1 and VP2. Because these are my vanishing point and the height of the object is this, now I will join the height of the object to these vanishing points which I have received for the human eye level. And now as the lines which were intersecting were this, so as you see, the object now formed is this.
In third case, where the vanishing points will be at the ground level, VP1 and VP2, what I'll do is that I'll extend my height line, join it with VP on both the sides, and as I join, the lines, side lines will be taken again from the above, and I receive that this is the final drawing of my view, which is from the ant's eye or worm's eye view. So this is how at all three views a perspective can be obtained. This is a basic method which is to be followed in every case, and we will again read it while we solve a complex object now in the next session. So today we will learn two-point perspective. इसको हम जब शुरू करेंगे, इससे पहले भी हम बहुत सारे क्लासेस कर चुके हैं जहां हमने टू पॉइंट पर्सपेक्टिव किया है, बट उसमें हमने थोड़े सिंपल ऑब्जेक्ट्स लिए, बट आज हम इसको थोड़ा कॉम्प्लेक्स करेंगे. तो जो पहला मेथडोलॉजी थी जिससे हम इसको शुरू करते थे वो हमेशा ही सेम रहेगी, विच वी हैव ऑलरेडी लर्नड, बट आज हम इसको थोड़ा कॉम्प्लेक्स वर्जन में सीखेंगे जो अभी तक हमने नहीं सीखा. इसको शुरू करने से पहले आई वुड लाइक टू ब्रश अप विद द टर्मिनोलॉजीज जो हम इसमें यूज करते हैं. वैसे भी बिगनिंग क्लास में आपको इन टर्मिनोलॉजीज के बारे में बता दिया गया था, बट स्टिल आप दोबारा से इसको याद करें जिससे कि इस क्लास में आप इसको बेटर सॉल्व कर सकें. सो देर आर टू थ्री टर्मिनोलॉजीज विच आर यूज इन टू पॉइंट पर्सपेक्टिव. द फर्स्ट वन इज द स्टेशन पॉइंट. स्टेशन पॉइंट वो जगह होती है जहां से हम खड़े होके अपने ऑब्जेक्ट को देखते हैं. पिक्चर प्लेन एक वर्टिकल प्लेन है जिसके पीछे या आगे, इन फ्रंट एंड ऑल्सो इन दी बिहाइंड ऑफ द पिक्चर प्लेन ऑब्जेक्ट कैन लाई. ऑब्जेक्ट जो है पिक्चर प्लेन के पीछे भी हो सकता है और आगे भी हो सकता है, और पिक्चर प्लेन से टच भी कर रहा हो सकता है और नहीं भी कर रहा हो सकता. ये सारे केसेस अलग अलग हैं, और इस अलग अलग केस में अलग अलग तरीके से टू पॉइंट पर्सपेक्टिव सॉल्व होगा. इन दिस केस व्हाट वी आर डूइंग राइट नाउ, मैंने टू पॉइंट पर्सपेक्टिव में पिक्चर प्लेन से ऑब्जेक्ट को टच किया है, जिसमें कि मैंने सिर्फ उसकी एक ऑब्जेक्ट का कॉर्नर पिक्चर प्लेन से टच किया है. जैसा कि आपको पहले भी डिस्कस किया था, द पॉइंट विच टचेस द पिक्चर प्लेन ऑलवेज हैज इट्स ट्रू हाइट. उसकी हाइट हमेशा ट्रू ही होती है. तो अगर किसी ऑब्जेक्ट का टू पॉइंट हम बनाने जा रहे हैं और हमें पता है कि टू पॉइंट पर्सपेक्टिव में पिक्चर प्लेन से ये ऑब्जेक्ट टच हो रहा है, तो उस पर्टिकुलर जगह पे हमें उस ऑब्जेक्ट की ट्रू हाइट मिलेगी. इस केस में ये वो हाइट होगी जो ट्रू होगी इस पॉइंट की. नाउ देर आर टू अदर डेफिनेशंस आर वीपी विच इज वैनिशिंग पॉइंट्स. बेसिकली जितने पर्सपेक्टिव में हो सकते हैं वो थ्री हो सकते हैं. वन पॉइंट पर्सपेक्टिव के लिए वैनिशिंग पॉइंट वन होता है, टू पॉइंट पर्सपेक्टिव के लिए वैनिशिंग पॉइंट टू होते हैं, और थ्री पॉइंट पर्सपेक्टिव के लिए वैनिशिंग पॉइंट थ्री होते हैं. हमारे केस में हम टू पॉइंट पर्सपेक्टिव कर रहे हैं, तो वी हैव क्रिएटेड टू वैनिशिंग पॉइंट्स. स्टेशन पॉइंट से ऑब्जेक्ट के पैरेलल लाइन ड्रॉ करके, विच इज दिस, इस लाइन को मैंने पीपी तक एक्सटेंड किया तो मुझे वैनिशिंग पॉइंट मिलता है. इस वैनिशिंग पॉइंट को मैंने शिफ्ट कर लिया अपने आई लेवल वाली लाइन पे, तो मुझे वैनिशिंग पॉइंट यहां पे मिल गया. सेम मैंने इस केस में भी किया. इस लाइन के पैरेलल मैंने एक लाइन ड्रॉ की जिसको मैंने पीपी तक एक्सटेंड किया और उसको नीचे वीपी पर एक्सटेंड कर लिया आई लेवल पर, और मुझे वीपी वन मिल गया. ये वाली लाइन जो सबसे नीचे हमें दिख रही है, दिस इज ग्राउंड लाइन. ग्राउंड लाइन इज बेसिकली लाइन जहां से हम अपने पर्सपेक्टिव का एलिवेशन देखते हैं, और जरूरी नहीं है कि इस ग्राउंड लाइन पे ही आपका टू पॉइंट पर्सपेक्टिव फॉर्म हो, बट हम यहां से बिगनिंग करते हैं क्योंकि आज हमारे पास एलिवेशन यहां रखा है.
डिपेंडिंग अपॉन आपने आई लेवल क्या लिया है, डिपेंडिंग अपॉन आपने पीपी पे कैसे ऑब्जेक्ट को रखा है, हमारा ग्राउंड लेवल से भी आगे पीछे ऑब्जेक्ट टू पॉइंट पर्सपेक्टिव बन सकता है। नाउ इसको शुरू करने से पहले आई वुड लाइक टू शो दैट व्हाट विल बी द आउटकम ऑफ दिस प्लान एंड एलिवेशन। सो दिस इज हाउ इट विल लुक लाइक। मैंने आपको ये क्यों दिखाया, क्योंकि जब हम इसको शुरू करेंगे तो एक आपके पास अगर आउटपुट होगा तो आपके लिए समझना आसान होगा कि एक्चुअल में अब हम नेक्स्ट स्टेप में कर क्या रहे हैं। तो इसीलिए मैंने आपको इस ऑब्जेक्ट को पहले ही दिखा दिया कि ऑब्जेक्ट कैसा बनेगा। अब हमारे लिए आसान होगा ये ढूंढना कि इसकी हाइट लाइंस कहां पे जा रही हैं। नाउ वी विल बिगिन। अब बिगिन करने से पहले हमें जानना जरूरी है वेयर इज द प्लेसमेंट ऑफ स्टेशन पॉइंट। मैंने इस केस में स्टेशन पॉइंट को हम किसी भी डिस्टेंस पे अपने ऑब्जेक्ट के सामने रख सकते हैं। मैंने भी अपने केस में रैंडमली स्टेशन पॉइंट को प्लेस किया है, कीपिंग इन माइंड कि हाँ स्टेशन पॉइंट मेरे ऑब्जेक्ट की हाइट से एटलीस्ट डबल के डिस्टेंस पे हो, सो दैट आई कैन व्यू इट इन अ बेटर डेफिनेशन। नाउ जब भी हम इसको शुरू करते हैं, हम स्टेशन पॉइंट से एक लाइन एक्सटेंड करते हैं टिल ग्राउंड लाइन, विच इज द लाइन जहां पे हमें अपनी सारी ट्रू हाइट्स मिलेंगी। अब मैंने ऑलरेडी एलिवेशन से सारी हाइट लाइंस ट्रांसफर कर रखी हैं, जो आपको दिख रही होंगी, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड, और ये मेरी ट्रू हाइट की लाइन है। जहां पे मुझे समझ में आता है कि जो ट्रू हाइट है मुझे वो इस लाइन की ही मिलेगी, बट अदर लाइंस मेरे लिए इसलिए जरूरी हैं क्योंकि इन लाइन से मैं अपनी आगे की हाइट्स इस ऑब्जेक्ट की ढूंढूंगी। तो पहले शुरू करते हैं जिस ऑब्जेक्ट में जिस जगह की मुझे ट्रू हाइट मिली है वो ऑलरेडी मेरे पास यहाँ है, तो सबसे पहले मैं ऑब्जेक्ट का वही पार्ट बनाती हूँ। इस ऑब्जेक्ट का जो बेस है उसकी ट्रू हाइट मुझे मिली है क्योंकि ये यहाँ पे टच कर रहा है पीपी से। नाउ आई विल ड्रॉ दिस बेस ऑफ द ऑब्जेक्ट। अगर आप नोटिस कर रहे हो तो मैंने इसके ये दोनों कॉर्नर्स ऑलरेडी स्टेशन पॉइंट से जोड़ लिए हैं। जब भी मुझे कोई पॉइंट नीचे ट्रांसफर करना है उस पॉइंट को पहले मुझे स्टेशन पॉइंट से जोड़ना होगा, और फिर जब वो पॉइंट पीपी पे कहीं पे आके एक्सटेंड करता हुआ कट कर रहा होगा उसी पॉइंट को मैं नीचे लेके जाऊंगी। मैं डायरेक्टली कोई भी पॉइंट नीचे नहीं लेके जा सकती। नाउ आपने देखा आई हैव जॉइंड दीज टू कॉर्नर्स विद स्टेशन पॉइंट एंड दीज पॉइंट्स आर कटिंग हियर ऑन दिस पिक्चर प्लेन। व्हाट आई विल डू इज मैं इन पॉइंट्स को नीचे एक्सटेंड करूंगी, सेम द अदर साइड आई विल डू द सेम। और जब मैं देखती हूं ये दोनों पॉइंट नीचे आ जाते हैं, इससे पहले मुझे अब अपनी वैनिशिंग पॉइंट्स की लाइन को क्रिएट करना शुरू करना होगा। इन पॉइंट्स को तो मैं ले आती हूँ, अब मुझे क्रिएट करना होगा कि यहां से वैनिशिंग पॉइंट से मुझे अपने पॉइंट्स ज्वाइन करने हैं। तो पहले मैंने अपने ये पॉइंट्स इससे ज्वाइन कर लिए, और क्योंकि ट्रू हाइट इस पॉइंट तक है तो मैंने इसको भी वैनिशिंग पॉइंट से ज्वाइन कर लिया। अब मैं देखती हूँ कि ऊपर से जो मैं पॉइंट्स लेके आई थी लाइंस, वो मेरी इन दोनों वैनिशिंग लाइंस को यहाँ पे कट करती हैं। मैं यहाँ अलग से एक लाइन लेकर इनको वापस वैनिशिंग पॉइंट्स पे जोड़ देती हूँ, वैनिश कर देती हूँ, एंड नाउ मेरे पास एक पेडिस्टल जो कि बेस है मेरे सब्जेक्ट का रेडी हो जाता है। अब पॉइंट इज कि अब मुझे इससे ऊपर आगे बढ़ना है और इसकी हाइट लेनी है। इसकी हाइट लेने के लिए सबसे पहला काम मैं क्या करूंगी कि मैं इन दोनों लाइन से ऊपर एक रोम्बस रेडी कर लूंगी क्योंकि मुझे इसकी हाइट्स चाहिए होंगी। तो मेरे पास ऑलरेडी ये रोम्बस रेडी करने के लिए साइड लाइंस हैं, तो मैंने पहले इस वाली लाइन से अपने रोम्बस को रेडी करने की कोशिश की। और अगर आप ध्यान दे रहे हो मैंने पहले की तरह इन्हें वैनिशिंग पॉइंट से जोड़ा। जो पॉइंट्स मेरे पास आए उनको वापस वैनिश किया इन द अदर डायरेक्शंस, दिस इन दिस डायरेक्शन एंड दिस इन दिस डायरेक्शन। तो आपने देखा कि नीचे इस केस में भी मैं एक रोम्बस क्रिएट कर चुकी हूं।
अब मैं टॉप वाली कंडीशन के लिए एक रॉम्बस क्रिएट करूंगी। टॉप हाइट मेरी यहां पे है। अगेन आई विल जॉइन दिस विद वैनिशिंग पॉइंट्स। थोड़ा कंफ्यूजन इसमें हमें लगता है, लेकिन अगर आप पॉइंट्स को ध्यान देके चलेंगे तो आप कभी भी टू पॉइंट पर्सपेक्टिव में नहीं फंसेंगे। सो आप नोटिस कर रहे होंगे कि अब मैंने ऊपर भी एक, आपके कंफ्यूजन को थोड़ा और क्लियर करने के लिए मैं इसको अलग कलर में कर देती हूं, जिससे हमें कोई कंफ्यूजन ही ना रहे कि एक्चुअली रोम्बस बना कहां। सो आई विल क्रिएट अनदर लाइन और मैं यहां से इसका कलर बदल देती हूं। सॉरी, ऐसे ही नीचे के केस में भी मैं ये कर देती हूं, जिससे जब हम इसको ड्रॉ करें तो हमारे पास कोई कंफ्यूजन ना रहे। एंड इन दिस केस आई विल कीप इट ब्लू। सो नाउ हमने दोनों रोम्बस क्रिएट कर लिए दोनों हाइट से। अब आपको दिख रहा होगा इस हाइट का यूज क्या है। एक्चुअल में तो हाइट ये थी, लेकिन जो रोम्बस है इसके भी बियॉन्ड बन रहे हैं, और हम गलती क्या कर देते हैं, हम इसी हाइट तक अपने ऑब्जेक्ट को लेके इसको ड्रॉ कर देते हैं, जबकि हाइट ये नहीं होती। ट्रू हाइट यही थी एक्चुअल, इसलिए यहाँ पे सीधी दिख रही है। इन दोनों केसेस में हाइट बदल जाएगी। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसके ये पेडेस्टल्स नीचे ट्रांसफर करेंगे। तो मैंने इन दोनों पॉइंट्स को यहाँ लिया। अब मैं इन पॉइंट्स से नीचे लाइन शिफ्ट करूंगी अपने बेस ऑफ द ऑब्जेक्ट पे। आपने देखा कि ये यहाँ पे मेरे पास आ गया। मैंने इन दोनों पॉइंट्स को वापस वैनिश कर दिया और आपने देखा कि मेरे बेस पे एक स्क्वायर रेडी हो गया, जो कि मेरे प्लान में ये रहा। ऐसे ही करके मैं सारे स्क्वायर्स को अपने बेस पे शिफ्ट कर लूंगी। फिर से ये वाला पॉइंट वैनिश किया मैंने और मैंने देखा कि ये वाला स्क्वायर भी मेरा रेडी हो गया। फिर मैंने इस पॉइंट को जोड़ा पीपी पे, ये पॉइंट यहां टच किया। मैं इस पॉइंट को फिर नीचे लेके आई ग्राउंड लाइन तक और मैंने देखा कि यहां पे मेरे पास पॉइंट ये आ गया। इसको फिर मैंने वैनिश कर दिया। अब आप देख रहे होंगे कि लास्ट वाला पॉइंट मुझे लाने की जरूरत नहीं पड़ी, विच इज दिस वन, क्योंकि मेरे इन्हीं दो पॉइंट्स को वैनिश करने से ये वाला पॉइंट अपने आप क्रिएट हो गया। अब आप अगर देखते हैं इस ऑब्जेक्ट में, आपको समझ में आ रहा होगा कि इन चारों स्क्वायर से जो मेरे बेस पे रेडी हुए हैं, इन्हीं से एक्चुअल में मुझे ऑब्जेक्ट को बनाना है। अब हम क्या करेंगे, हमें पता है कि हमारे ऑब्जेक्ट की हाइट यहां तक है। हम इसमें इसके डायगनल्स को जोड़ देंगे और यहां पे एक सेंटर हमारे पास आ जाएगा दोनों डायगनल्स को जोड़ के, विच इज दिस। इस सेंटर से इस ऑब्जेक्ट की हाइट पता चलती है। अब प्रॉब्लम क्या आएगी, ये जो हाइट है ये इस लाइन से है। अभी हम क्या करते हैं, अभी हम अपने ऑब्जेक्ट की सारे कॉर्नर्स को इस लाइन से जोड़ लेते हैं। अब बिकॉज ये ऑब्जेक्ट हमने, मैं आपकी हेल्प के लिए, ईज के लिए इन सब को लाइट कलर में कन्वर्ट कर देती हूँ, जिससे कि इतनी सारी लाइंस हमें कंफ्यूज ना करें।
अब लाइट में कन्वर्ट होते ही आपको थोड़ा दिखने लगा होगा ऊपर हमने डायगनल्स मीट करे और कैसे हमने इन सबको लाइंस को यहाँ से जोड़ दिया। पीछे वाली लाइन एक्चुअल में मैंने अभी नहीं जोड़ी है, मैं इसको भी इससे ज्वाइन कर देती हूँ। अब हमारे पास चारों पॉइंट आ गए। प्रॉब्लम क्या है कि जो ये वाले पॉइंट हैं जो यहां से जुड़ेंगे इधर और इधर, ये एक्चुअल में इस सेंटर से नहीं जुड़ेंगे, ये जुड़ेंगे इस वाले पॉइंट से। तो अब हमारे पास जरूरी है कि अब हम इस पॉइंट को ढूंढें। अब हम इस पॉइंट को कैसे ढूंढें? तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है, इस पॉइंट को ढूंढने के लिए आपने ये वाला पॉइंट एक लाइन बना के इस वाली लाइन पे शिफ्ट कर लिया। ऐसे ही आपने दूसरी डायरेक्शन में भी किया। मैंने अब इस पॉइंट को स्टेशन पॉइंट से जोड़ा और यहां से एक लाइन नीचे एक्सटेंड की। जैसे ही मैं लाइन एक्सटेंड करती हूं, वो लाइन मेरी इस लाइन को यहां पे टच करती है। मैंने इस लाइन को वैनिश कर दिया दूसरी डायरेक्शन में। अब जब मैंने ये लाइन यहां वैनिश कर दी, विच इज दिस, तो मैंने देखा कि जो मेरी हाइट है वो मुझे कहां मिलेगी। तो आपने नोट किया कि हाइट जो है उसका पॉइंट तो ये था, लेकिन आपने उसको इसलिए यहां शिफ्ट किया था क्योंकि आपको पॉइंट मिल नहीं रहा था डायरेक्टली। अब आपने इस पॉइंट को लेना है और स्टेशन पॉइंट से जोड़ना है, और जो पॉइंट आपके पास पीपी पे कट कर रहा होगा उस पॉइंट को आपको नीचे लेके आना है। अब आप ध्यान देंगे कि जो आपने ये लाइन बनाई थी उस लाइन पे उस पॉइंट ने आपको यहां पे कट किया, विच इज दिस। सो इस केस में हमें ये सेंटर यहाँ पे मिल गया। तो अब अगर मैं इन पॉइंट्स को इसके सेंटर से जोड़ दूं, तो आप देखेंगे कि हम ऑब्जेक्ट के एक पार्ट पे पहुंच गए। क्लियर। अब मैं ऑब्जेक्ट को थोड़ा सा और आपके लिए इजी करने के लिए इनका लाइन विड्थ बदल देती हूँ, जिससे आपको समझ में अच्छे से आने लगे। तो हियर अब अगर आप ध्यान दे रहे हो तो ये हमने अपना ऑब्जेक्ट रेडी कर लिया है, और अब मैं ऑब्जेक्ट को अलग अलग लाइन वेट में कन्वर्ट कर रही हूं टू हैव अ क्लैरिटी। ऐसे ही इस डायरेक्शन में मैं ऑब्जेक्ट को अलग अलग लाइन वेट में कन्वर्ट कर देती हूँ। अब आप देख रहे होंगे कि हमारा ऑब्जेक्ट निकलना शुरू हो गया, बट हमारे पास अभी इस वाला पॉइंट को ही हम निकल पाए थे। हमें ये पॉइंट दोनों डायरेक्शन में चाहिए होगा, इनफैक्ट चारों डायरेक्शन में चाहिए होगा। तो हम क्या करेंगे, जैसे हमने इस केस में इस लाइन को इधर शिफ्ट किया था, ऐसे ही इधर वाली लाइन को भी हम स्टेशन पॉइंट से जोड़ेंगे, फिर इस लाइन को नीचे लेके आएंगे एज डन अर्लियर, जब हम इसको नीचे लेके आते हैं तो हम देखते हैं इस लाइन पे ये हमें यहाँ पे कट कर रही है। मैं इस लाइन को लेती हूँ और इसको वापस से वैनिश कर देती हूँ। अब आप देख रहे होंगे कि दिस लाइन, मैं इसका कलर बदल देती हूँ फॉर योर कन्वीनियंस, जैसे थोड़ा आपको और क्लियर हो जाए। ग्रीन वाली लाइन, दिस ग्रीन लाइन इज एक्चुअली द लाइन। अब मुझे इस लाइन पे पॉइंट कौन सा ढूंढना है, ये वाला पॉइंट। तो मैं क्या करूंगी, इस पॉइंट को डायरेक्टली स्टेशन पॉइंट से जोड़ूंगी। जब मैं इस पॉइंट को स्टेशन पॉइंट से जोड़ती हूँ तो मैं देखती हूँ कि मुझे ये पॉइंट पीपी पे यहाँ पे कट कर रहा है। मैं इस पॉइंट को नीचे लेके जाती हूँ, और अब आप देखेंगे कि जो पॉइंट मैं नीचे से लेके आई हूँ, मैं उसको एक बार क्लिक कर लेती हूँ जिससे आप कंफ्यूजन ना हो।
ये। अब आप नीचे देखेंगे ग्रीन लाइन पे ये पॉइंट यहां पे आके कट कर रहा है। मैं यहां पे एक पॉइंट बना लेती हूँ वेरी गुड। मैं यहाँ एक पॉइंट बना लेती हूँ और मुझे पता चलता है कि इस वाली डायरेक्शन में मेरा पॉइंट ये है। बिल्कुल पहले की तरह मैं इन पॉइंट को मेरे इस पॉइंट से जोड़ दूंगी। और अब आप देखेंगे इधर की तरह इस साइड में भी हमें ये सेंटर पॉइंट मिल गया है। अब दिक्कत क्या आ रही है, जो पीछे की साइड्स हैं, इस वाली साइड और इस वाली साइड, उसमें भी हमें ये पॉइंट्स चाहिए होंगे। तो उसको हम कैसे करेंगे? हमारे पास एक्चुअल में ये लाइंस हैं, जिनको हम ऑलरेडी क्रिएट कर चुके हैं। इसको भी मैं ग्रीन कर देती हूँ जिससे हमें समझने में थोड़ा आसान रहे। जैसे हम ये दो पॉइंट नीचे लेके आए थे, ऐसे ही हमें ये दो पॉइंट भी नीचे लेके आने पड़ेंगे और उन पॉइंट्स को हम फिर से स्टेशन पॉइंट से जोड़ देंगे। अब हम देख रहे हैं कि ये वाला पॉइंट एक्चुअल में यहाँ काट रहा है और मैं इसको नीचे लेके जाती हूँ। अगर तो आपने ध्यान दिया होगा कि इधर ये लाइन मेरे इस पॉइंट को कट कर रही है जहां पे मैं सी बना रही हूं। अब मैं पीछे वाली जो लाइन से नोट कर रही हूं कि इधर से तो मुझे कोई लाइन दिखी नहीं रही, वो हिडन हो गई, लेकिन इधर मुझे एक ये वाला पॉइंट अपना दिखता है। इस पॉइंट को मैं इससे जोड़ दूंगी और मैं देखती हूं जब मैं इसको जोड़ती हूं कि मुझे ये सारा विजिबल नहीं है, सिर्फ इतना ही पार्ट विजिबल होगा, तो बाकी के पार्ट को मैं यहां से ट्रिम कर दूंगी। इतना ही पार्ट मुझे इसका दिखेगा। अब मुझे इस वाली साइड में भी सेम पॉइंट चाहिए होगा, तो मैं इस पॉइंट को फिर से इससे जोड़ूंगी। और मैं देखती हूँ कि वो पॉइंट यहाँ पे आ रहा है, इस पॉइंट को मैं नीचे लेके जाऊंगी। और अब मैं देखती हूँ कि इस ग्रीन लाइन पे अब की बार पॉइंट मुझे यहाँ पे मिल रहा है। तो इधर से फिर से लाइन जो है, मैं उस क्योंकि वो अंदर है तो अल्ट्राए मैं उस लाइन को बनाती हूँ, बट आई एम नॉट श्योर कि वो दिखेगी कि नहीं। वो नहीं दिख रही है, अंदर है तो इसको बनाने का कोई पॉइंट नहीं है। इधर से मैं एक पॉइंट बनाऊंगी और उसको इस सर्कल से ज्वाइन कर दूंगी। तो अब अगर आप देखें तो ये भी पॉइंट इस लाइन के बाद नहीं विजिबल होता, तो ये इसका तरीके से हमें दिख रहा होगा। पीछे वाली ये लाइन अभी मैंने इसलिए डार्क नहीं की है क्योंकि जब आगे वाला पॉइंट यहाँ पे मैं बनाऊंगी तो पीछे वाली लाइन दिखनी हमें बंद हो जाएगी, इसलिए अभी मैं इसको नहीं बना रही। अब पॉइंट ये है, इसको बनाने के बाद मेरे पास अब आता है फोर्थ पॉइंट जो कि मेरा ये वाला है। अब इसको मैं जोड़ू कहाँ? तो जब अगर आप देख रहे हो जो मेरा नीचे वाला रॉम्बस है जो कि ये है, ये वाला रॉम्बस ब्लू कलर का जो मैंने नीचे बना रखा है, इसके अगर मैं डायगनल जोड़ दूं तो जो वहां पे वो मिल रहे होंगे वो इसका सेंटर होगा। अब मैं इसके डायगनल्स एक दूसरे से जोड़ती हूँ और इनको अलग कलर में बना लेती हूँ, ग्रीन ब्लू से बनाती हूँ मैं। फिर से मैं इसको जोड़ती हूँ और इसको, तो आप देखते हैं कि मेरे पास सेंटर आ जाता है इस जगह। अब इस सेंटर से मैं इन पॉइंट्स को जोड़ देती हूं। पहले
पहला पॉइंट, ये वाला पॉइंट दिखेगा नहीं, इस पॉइंट को फिर मैं ज्वाइन कर देती हूँ इससे, और इधर से इस पॉइंट को मैं जोड़ देती हूँ। तो अगर आप देखें, अब मैं इन पॉइंट्स को डार्क कर देती हूँ जिससे कि अब हमें क्लियर पिक्चर समझ में आने लगे। जैसे मैं इसको डार्क करती हूँ, मुझे फिर से दिखता है कि मेरे को पॉइंट पूरा नहीं दिख रहा, तो मैं बचा हुआ पार्ट डिलीट कर देती हूँ। इस वाले में भी मुझे देखने को मिलता है कि थोड़ा सा पॉइंट एक्स्ट्रा जा रहा है, तो मैं इस वाले पार्ट को भी रिमूव कर देती हूँ इसमें से। अब जो कुछ छोटी छोटी इसमें ऑब्जेक्ट्स में, जैसे ये लाइन जो पीछे जा रही है, ये ऑब्जेक्ट की मुझे यहाँ तक एटलीस्ट दिखेगी, ऐसे ही पीछे इधर भी मुझे कुछ लाइंस हैं जो दिखेंगी। अब मैं इन सारी लाइंस को डार्क कर रही हूँ जिससे मुझे ऑब्जेक्ट की एक क्लियर पिक्चर समझ में आए। आई होप आपको अब कुछ पिक्चर इस ऑब्जेक्ट की समझ में आ रही होगी कि एक्चुअल में ये क्या निकल के आया है। मैं वापस से वही काम कर रही हूँ, जो भी मेरी एक्स्ट्रा लाइंस हैं उनको इसमें से रिमूव कर रही हूँ। और अब मैं ये लास्ट लाइन अपनी यहाँ पे ज्वाइन करती हूँ, तो अब आप देखेंगे कि मेरा ऑब्जेक्ट कम्प्लीटली रेडी है। ये बहुत ही आसान सा ऑब्जेक्ट था जिसमें सिर्फ मेरा फोकस हाइट लाइंस पे था, और जैसे जैसे मुझे इसे बनाना था, मेरे लिए जरूरी था ये समझना कि मुझे एक्चुअली हाइट के लिए अपने पॉइंट्स को कहाँ से ज्वाइन करना है। तो आपने ध्यान दिया कि जब मुझे ये वाले पॉइंट्स बनाने थे तो मैंने कैसे ये सेंटर्स चारों तरफ के ढूंढे, और आपने ध्यान दिया कि जब मुझे फोर्थ लाइन जोड़नी थी तो कैसे मैंने इस पूरे रोम्बस का सेंटर ढूंढ के सारे पॉइंट्स इससे ज्वाइन कर दिए। सो दिस इज इट फॉर टुडे। आई थिंक दैट दिस इज क्लियर हाउ टू ड्रॉ अ टू पॉइंट पर्सपेक्टिव, बट स्टिल इफ यू हैव सम क्वेरीज यू कैन राइट टू मी एंड यू कैन डिस्कस इट विद मी।